यहाँ पे टाटा की H2X या टाटा की हॉर्नबिल, कुछ भी आप कह सकते हैं, क्योंकि हॉर्नबिल होगी प्रोडक्शन वर्जन नेम मोस्ट प्रोबेबली इंडियन मार्केट्स में, और H2X थी उसकी कोड नेम। तो ये इंडियन मार्केट्स के लिए अनवील होने का टाइम आ ही गया है, क्योंकि आज से 1 महीने बाद ऑटो एक्सपो में इसकी अनवीलिंग हो जाएगी। तो आज इस वीडियो में हम आपको पूरा एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे, क्योंकि टाटा की H2X इंडियन सड़कों पे स्पाई हो गई है। तो आज इस वीडियो में बात करते हैं मैं अनिर्बान वैनिटी टर्बो ड्राइव के इस नए वीडियो में आपको फिर से स्वागत करता हूं। वीडियो पसंद आए तो जाने से पहले लाइक का बटन जरूर से जरूर दबा देना, नीचे जाके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी जरूर से जरूर कर देना। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे देखिए टाटा की H2X जो है, उन्होंने जैसे ही टाटा ने कहा था कि जैसे ही इसकी कंसेप्ट वर्जन है वैसे ही ऑलमोस्ट उसकी प्रोडक्शन वर्जन होगी, और टाटा ने ये वादा जो है वो बार बार पूरा किया है, तो इस बार भी इन्होंने पूरा कर दिया है। टाटा की H2X काफी अच्छी लगती थी अपनी कंसेप्ट फॉर्म में भी, और इस बार भी काफी अच्छी लग रही है। स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप, सामने हनीकोम ग्रिल, वाइड इंसर्ट्स डिजाइन की ग्रिल्स वगैरह यहाँ पे प्रोवाइड की गई है, ऊपर स्लिम ग्रिल, नीचे बड़ी ग्रिल, फिर वहां पे फॉग लैंप्स, नीचे हेडलैम्प सेटअप, स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप, हैरियर इंस्पायर्ड जो है वो भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है। साइड में चले तो वहां पे जो एसयूवी इंस्पायर्ड लुक्स है वो प्रोमिनेंट है, यहाँ पे कोई क्रॉसओवर वाली ज्यादा फील आ नहीं रही है, क्योंकि यहाँ पे अच्छे बड़े बड़े व्हील आर्चेस प्रोवाइड किए गए हैं, उस पे क्लैडिंग वगैरह भी है। साथ ही साथ पीछे चले तो पीछे भी काफी अच्छी मस्क्यूलर एलिमेंट्स है। तो ओवरऑल कार में जो बॉक्सी फीलिंग है वो भी है, साथ ही साथ रूफ लाइन भी स्लोपिंग वाली है, नीचे विंडो लाइन भी ऊपर जा रही है। मतलब कि ओवरऑल एक एसयूवी कूपे वाली जो फील लानी है वो टाटा ने बहुत अच्छे से H2X में इनकॉर्पोरेट किया है। फिर इंटीरियर्स तो अभी अनफॉर्चुनेटली स्पाई नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पे भी काफी अच्छी फ्यूचरिस्टिक इंटीरियर, बहुत ही प्रीमियम इंटीरियर आपको यहाँ पे मिलने वाला है, और कंपटीशन से थोड़ा हट के इंटीरियर यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। फीचर्स और सेफ्टी पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया है टाटा ने, से ही 5 स्टार रेटिंग वाली कार इसको घोषित कर दी है। ऑलरेडी इन्होंने कहा है कि ये 5 स्टार रेटिंग लाएगी। साथ ही साथ इसमें बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स आएंगे, डुअल एयरबैग्स, रियर पार्किंग सेंसर्स, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग वगैरह, बहुत कुछ है। नीचे आपको स्क्रीन के नीचे आते हुए सारे सेफ्टी फीचर्स वगैरह दिख रहे होंगे, और इंफोटेनमेंट भी काफी अच्छा होगा। वही स्पीकर सेटअप वगैरह भी जो है काफी अच्छी स्पीकर सेटअप प्रोवाइड की जाएगी, जो टाटा की ऑलवेज खूबियां रहती है। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कार प्ले भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जा सकता है। सब कुछ रहेगा इस कार में जो कि रहना चाहिए, सारे फीचर्स फुल पैक्ड होंगे। फिर इंजन डिपार्टमेंट में चलते हैं। देखिए अभी डीजल तो बैन हो जाने वाली है, जब ये लॉन्च होगी डीजल इंजन के साथ लॉन्च नहीं होगी, ये पेट्रोल इंजन के साथ लॉन्च होगी, जो कि इसकी 1.2 लीटर की पेट्रोल इंजन होगी, 84 PS की पावर अराउंड प्रोवाइड करेगी, 115 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क के साथ, जो कि काफी हेल्दी अमाउंट ऑफ पावर एंड टॉर्क फिगर्स है इस कार की डायमेंशन के हिसाब से। इसकी डायमेंशन तो मैंने बोलना भूल गया हूं, तो अभी बता देता हूं, 3.8 मीटर्स की डायमेंशन मेजरमेंट में है। तो ये इसको जो छोटी सी थोड़ी सी स्विफ्ट से थोड़ी छोटी छोटी बना देती है, लेकिन उसी कैटेगरी की टाइप की कारें थोड़ी सी टियागो से बड़ी कैटेगरी की है। और फिर यहाँ पे फिर लास्ट में चले जाते हैं प्राइसिंग और लॉन्च डेट। देखिए अल्फा प्लेटफॉर्म पे बनाया गया है, मतलब कि इनको प्राइस कटिंग करने में ज्यादा दिक्कत होगी। ऑल्ट्रोस के साथ काफी सारे पार्ट शेयर किए जाएंगे, तो यहाँ पे इनको प्राइस कटिंग इस पॉइंट पे करने में बहुत आसानी होगी। ऑल्ट्रोस की प्राइस जो लॉन्चिंग के वक्त होगी वो अराउंड 6 लाख रुपीस, 5.5 to 6 लाख रुपीस तक जाएगी। तो इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस है अराउंड 5 लाख रुपीस से स्टार्ट होके 6 to 7 लाख रुपीस तक ये जा सकती है। ये इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज जाएगी जिसमें ये लॉन्च होगी। तो ये प्रैक्टिकली एस्प्रेसो की टॉप एंड वेरिएंट्स को टक्कर देगी, साथ ही साथ क्यूवी वगैरह जितनी भी कार्स है उन सबको भी यहाँ पे टक्कर देगी, एग्नेस वगैरह सबको यहाँ पे टक्कर देने वाली है। ये इनके मेनली कॉम्पिटिशन से ये ऑटो एक्सपो में अनवील हो जाएगी। साथ ही साथ सेकंड हाफ ऑफ 2020 जो है, मतलब फेस्टिव सीजन के आसपास की इसकी लॉन्चिंग जो है वो हो जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, इतना ही इंफॉर्मेशन के साथ आज इस वीडियो को खत्म करते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें और ज्यादा इंफॉर्मेशन के साथ हम फिर से वापस आएंगे। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो।